ये एक स्टेरियो एम्पलीफायर है जो कि TDA7297 IC से बना है और मैंने इसके सर्किट डायग्राम को एक्सप्लेन किया है इस वीडियो में, और साथ ही हमिंग नॉइस को कैसे कम किया जाए उसके बारे में भी बताया है, और वीडियो के लास्ट में एम्पलीफायर की साउंड क्वालिटी को भी टेस्ट किया है। वीडियो में आपको दिख रहा होगा कि IC के फ्रंट वाले पिंस को मैंने कुछ इस तरह से मोड़ा है ताकि वो आसानी से PCB में बैठ सके। यह है एम्पलीफायर का सर्किट डायग्राम। सबसे पहले इस IC के पिन्स के बारे में जान लेते हैं कि कौन से पिन किस काम के हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि पिन नंबर 1 और 2 हमारा एक स्पीकर आउट है, और पिन नंबर 14 और 15 भी स्पीकर आउट है। पिन नंबर 3 और 13 इस IC का पॉजिटिव पिन है, और पिन नंबर 8 और 9 इस IC का नेगेटिव पिन है। अब आते हैं इस IC की पावर पिन्स की तरफ। पिन नंबर 13 और पिन नंबर 9 इस IC की पावर पिन्स है। पिन नंबर 13 है वो है इस IC की पॉजिटिव पिन, और 9 है नेगेटिव पिन। इन दोनों के बीच में मैंने दो कैपेसिटर का यूज़ किया है। पहला है 1000 माइक्रोफैराड कैपेसिटर और एक है 100 नैनोफैराड कैपेसिटर। यहाँ पर मैंने एक डायोड का यूज़ किया है जो कि रिवर्स पोलैरिटी प्रोटेक्शन के लिए है। मतलब जब भी आप इस IC की पॉजिटिव पिन पर नेगेटिव और नेगेटिव पिन पर पॉजिटिव सप्लाई करते दो तो ये IC ख़राब ना हो। यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने पिन नंबर 6 और 7 को शॉर्ट किया, और पिन नंबर जो 7 है और 3 है उसे मैंने 47 के रेसिस्टर के जरिए कनेक्ट किया है, और सेम तरीके से मैंने पिन नंबर 9 और 7 को भी 47 के रेसिस्टर के थ्रू कनेक्ट किया है। और बेटर स्टेबिलिटी के लिए यहाँ पर एक कैपेसिटर भी लगा है जो कि है 10 माइक्रोफैराड का। आप इस देख सकते हो कि कैपेसिटर का नेगेटिव पिन, पावर के नेगेटिव पिन और पॉजिटिव पिन मैंने 7 से कनेक्ट किया है। अब आते हैं इस IC के पिन नंबर 4 और 12 की तरफ। इस IC का जो पिन नंबर 4 और 12 है वो ऑडियो इनपुट है। आप देख सकते हो डायग्राम में कि जो लेफ्ट इनपुट है और ग्राउंड है, ये लेफ्ट ग्राउंड राइट, मैंने लेफ्ट और ग्राउंड को 47 ओम रेसिस्टर से कनेक्ट किया, और राइट और ग्राउंड को भी 47 ओम रेसिस्टर से कनेक्ट किया। इससे होगा ये कि एम्पलीफायर में जो हमिंग नॉइसेस है वो बहुत हद तक कम हो जाएंगी। अब आगे देखते हैं जो लेफ्ट इनपुट है वहाँ से सीरीज़ में एक 220 नैनोफैराड कैपेसिटर और उसी के सीरीज़ में 10 के रेसिस्टर हमने पिन नंबर 12 पे कनेक्ट कर दिया, और उसी सेम तरीके से जो राइट इनपुट है वहाँ से 220 नैनोफैराड कैपेसिटर और 10 के रेसिस्टर से पिन नंबर 4 पे कनेक्ट कर दिया। तो ये रहा अपना सेटअप, और मैंने इसको पावर एसएमपीएस से दिया है जो कि करीब मैंने 18 वोल्ट्स पर सेट किया है इसे। तो देख लेते हैं कितना हमिंग नॉइस है। इस वक्त अभी एसएमपीएस ऑफ है, यानी कि पूरा एम्पलीफायर ऑफ है। तो एक बार इसे ऑन करते हैं और देखते हैं कि कितनी नॉइस आती है। तो जैसा कि आपने देखा कि सिर्फ IC में ऑन नॉइस है और अभी कोई भी हमिंग नॉइस नहीं आ रही है। एक बार कैमरा को स्पीकर के पास लेके जाते हैं। हमिंग नॉइस बिल्कुल ही ना के बराबर है जब तक कि आप बिल्कुल स्पीकर के सामने से ना सुनो। I think the girls with their nails done.